आज हम बनाएंगे मुगलाई चिकन। लगभग 3 चम्मच दही हम इसमें ऐड करेंगे। थोड़ा सा दही है उसको हमको बचाना है, वो हमको बाद में यूज़ करना है ग्रेवी में। अब हम इसमें नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। हमको थोड़ा सा ही नमक इसमें डालना है, बाकी नमक ग्रेवी में जाएगा। फिर हमने यहाँ पे जो 1.5 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है वो ऐड कर देंगे। और ये जो हल्दी पाउडर है और आधा चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर ये हम डाल देंगे। अभी हम इसको अच्छे से चला लेंगे। देखिए मैरिनेट अच्छे से सारे पीसेस को लग गया है। अभी हम इसको 10 मिनट के लिए फ्रिज में रखेंगे। तो अभी हम एक पैन लेंगे जिसमें हम चिकन बनाएंगे। हम उसी में ही हमारे जो मसाले हैं वो ड्राई रोस्ट करेंगे। तेल डालेंगे। हमको बस 2 चम्मच 1.5-2 चम्मच ही तेल लेना है। थोड़ा तेल गर्म होने के बाद हम इसमें अनियन डाल देंगे। तो अभी ये जो तेल में हमको अनियंस जो है इनको अच्छे से पका लेना है ताकि इनका कलर ब्राउन हो जाए, थोड़े से क्रिस्पी हो जाए। इसको हम फ्राई होने के लिए रख देंगे। तब तक हम जो हमारा ड्राई मसाला है उसकी तैयारी करते हैं। चलिए, तो अभी हम एक दूसरी छोटी कढ़ाई लेंगे। अब चाहे तो ऑनियंस के होने के बाद उसमें भी ड्राई रोस्ट कर सकते हैं, लेकिन उसमें हमने ऑयल डाला हुआ है इसलिए अभी हमको मसालों को ड्राई रोस्ट करना है। और कोरिएंडर सीड्स है उसे डाल के रोस्ट करेंगे। फिर जो बादाम है वो डाल देंगे। फिर जो काली मिरी और मिर्ची है वो डाल देंगे। और अभी हम इन मसालों को रोस्ट कर लेंगे। बस हमको इनको हल्का सा रोस्ट कर लेना है और बाद में ठंडा होके इनको मिक्सी में डाल के इसका पाउडर बना लेना है। हमको इसको बीच बीच में चलाना है ताकि ये एकदम जल नहीं जाए। ये हमारा रोस्ट हो गया है। अभी हम इसको निकाल लेंगे। अभी हमने मसाले निकाल लिए हैं। अभी हमको फ्लेम को ऑन नहीं करना है। जो हमारा तवा है ये जो गरम होगा इसी में हम कसूरी मेथी डाल के रोस्ट करेंगे, क्योंकि हम इसको अगर गैस पे रोस्ट करेंगे तो ये जल जाएगी। इसलिए हमको बस गरम तवे पे इसको हल्का रोस्ट कर लेना है। देखिए ये रोस्ट हो चुकी है। अभी हम इसको निकाल लेंगे। थोड़ा ठंडा होने के बाद हमको इसको ग्राइंड करना है। थोड़ा ठंडा होने के बाद हमने इसको मिक्सी में लिया है। और चलिए इसको ग्राइंड करते हैं। देखिए हमने इसको ग्राइंड कर लिया है। हमको इसको पाउडर फॉर्म में ग्राइंड कर लेना है। तो ये ग्राइंड करके रेडी हो गया है। चलिए अभी हम हमारा जो प्याज है वो भी फ्राई हो गया है उसे देखते हैं। हमारा जो प्याज है ये हमने साइड बाय साइड जो फ्राई करने रखा था रेडी हो गया है। इसको लगभग हमको डार्क ब्राउन कर लेना है, थोड़ा ही क्रिस्पी हो जाए ऐसे। अभी हम इस प्याज को निकाल लेंगे एक प्लेट में और फिर हम ग्रेवी बनाएंगे। ये देखिए हमारा जो मैरिनेड है जो हमने फ्रिज से निकाला है वो बिल्कुल रेडी हो गया है। हम अगर आपके पास बड़े चिकन के पीसेस हैं तो थोड़ा सा इसमें स्लिट करके आप मैरिनेट करने डालेंगे तब डालिए, ताकि इससे क्या होगा जो मैरिनेड है अंदर तक सील भी हो जाएगा और पकाते वक्त ये अच्छे से पक भी जाएगा। ये देखिए हमने ये मैरिनेड चिकन ये तेल में डाल दिया है। अभी हमको अच्छे से इस पे फ्राई करना है और इसको कम से कम 8 से 10 मिनट स्लो फ्लेम पे पकाएंगे ढक्कन मार के। तो चलिए अभी 8 मिनट हो गए हैं। ये चिकन थोड़ा हाफ पक गया है। अभी हम बाकी के जो मसाले और दही है वो डाल देंगे। फिर जो हमने 1/4 कप मिल्क लिया है वो इसमें ऐड कर देंगे और इसको थोड़ा सा स्लाइट मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसमें जो हमारा ग्राउंड मसाला था वो ऐड कर देंगे। तो देखिए जो मसाला है वो अच्छे से हमने मिला लिया है। अभी हम ये जो मिक्सचर है इसमें हम हमारा जो प्याज था जिसको हमने डार्क ब्राउन किया था वो ऐड कर देंगे और इसको एक हल्का सा मिक्स दे देंगे। थोड़ा सा हम इस नमक ऐड करेंगे। अब थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि चिकन अच्छे से पक जाए। तो लगभग हम आधा कप पानी ऐड करेंगे और इसको थोड़ा सा स्लाइट मिक्स दे देंगे ग्रेवी को। इसको हम ढक देंगे और इसको हम कम से कम 10 से 15 मिनट पकाएंगे। तो अभी ये 10 मिनट पका लिया है हमने इसको। तो अभी हम इसका ढक्कन निकाल लेंगे। ये बाजू से ऑयल छोड़ने लग गया है, मतलब ये रेडी हो गया है। तो अभी इसमें हम जो 2 मिर्ची ली थी उनको स्लिट करके डाल दिया है और इसको एक स्लाइट मिक्स दे देंगे हम और इसे 2 मिनट पकाएंगे। तो ये देखिए हमारा जो चिकन है ये इसका ग्रेवी अगर आप देखोगे तो परफेक्ट हो गया है। तो हमारा चिकन बिल्कुल रेडी है। ये देखिए अभी हम इसको सर्व कर लेंगे।
हमने एक बाउल लिया है, हम इसमें हमारा जो ये मुगलाई चिकन है ये सर्व कर लेंगे। देखिए कैसे मस्त स्टीमी हॉट है और ये बहुत ही यम्मी बना है। इसका जो ग्रेवी का कलर है वो भी इसी तरह से गोल्डनिश ब्राउन होना चाहिए। तो ये देखिए हमारा जो मुगलाई चिकन है वो बिल्कुल रेडी हो गया है सर्विंग के लिए। अभी बस हम गार्निशिंग के लिए इसके ऊपर थोड़ा सा कटा हुआ फ्रेश धनिया डालेंगे। ये ऑप्शनल स्टेप है, आप चाहे तो कर सकते हैं। इससे थोड़ा सा इसका जो लुक है वो एनहांस हो जाएगा। तो इसके लिए जो इंग्रेडिएंट्स लगेंगे चलिए देखते हैं। हमने यहाँ पे लगभग पाव किलो चिकन लिया है, इसको हमने नमक के पानी से अच्छे से धो दिया है। फिर हमको 2 से 3 चम्मच ऑयल लगेगा। हमने यहाँ पे 100 ग्राम मतलब अप्रॉक्सीमेटली 1/4 कप दही लिया है, नमक स्वाद अनुसार। 1/4 कप हमने यहाँ पे मिल्क लिया है। आधा चम्मच हमने काली मिरी ली है, काली मिरी के दाने। 2 से 3 सूखी हुई लाल मिर्च। 1 प्याज हमने वो काटा है, सीधा काटा है, बारीक नहीं काटना है, इस तरह से। फिर हमको 2 हरी मिर्च लगेंगी। हमने यहाँ पे लगभग 1.5 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। 1 छोटा चम्मच कसूरी मेथी लिए है और 1.5 चम्मच कोरिएंडर सीड्स ली है। 10 से 12 बादाम लिए हैं। और ये मसालों में हमने आधा चम्मच हमको टर्मरिक लगेगा और 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर।